क्या तुमने कभी सोचा कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? और नहीं, ये मत बोलना कि थके हुए होते हैं। मामला थोड़ा साइंस वाला है। देखो, जब हम सांस लेते हैं तो हवा नाक या मुंह से होते हुए गले और फिर फेफड़े तक जाती है। और जब हम जाग रहे होते हैं तब हमारे शरीर का मसल अच्छे से काम कर रहे होते हैं, सब अपनी ड्यूटी पर रहते हैं। लेकिन जैसे ही हम सोते हैं तो शरीर रिलैक्स मोड ऑन कर देता है। गले के मसल भी थोड़ा ढीला पड़ जाता है। इससे हवा जाने वाली जगह थोड़ा संकरी हो जाती है। और जब हवा उसी रास्ते से अंदर जाती है तो वहाँ कंपन होने लगता है और फिर शुरू होता है। मतलब इंसान सो रहा होता है लेकिन साउंड इफेक्ट फ्री में चालू रहता है।